यार सबसे पहले तो मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि मेरी आवाज़ क्यों नहीं निकल रही, पता नहीं कहाँ अटक गई मेरी आवाज़। खैर आज की मॉर्निंग बहुत ब्यूटीफुल थी क्योंकि सुबह उठते ही यार मैंने देखा बारिश स्टार्ट हो गई है और मैं इतना खुश हुई कि यार इतने टाइम के बाद बारिश देख रही हूँ। तो बस इस बारिश वाली मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट करने का कुछ अलग ही मज़ा था और मैंने फटाफट उठ के विंडोज़ ओपन की। मैंने कहा यार AC को बंद करती हूँ और आराम से इस मौसम को इन्जॉय करती हूँ। नो डाउट पहले तो बहुत मज़ा आया, लेकिन उसके बाद शाम को इतनी सफोकेशन हो गई थी, इतनी ज़्यादा हबस वाली गर्मी हो गई थी। मैंने तो बस फिर से विंडोज़ क्लोज की और आ गई थी मैं अपने कंफर्ट जोन में। और पता है आजकल मुझे डेली रात को इतनी क्रेविंग होती है ना, क्योंकि जैसे ही 12 बजते हैं पता नहीं क्या होता है कि यार दिल करता है कुछ ना कुछ फटाफट से ऑर्डर कर दे वरना नींद नहीं आएगी। तो आज मैंने संगी से पिज़्ज़ा ऑर्डर किया था। वैसे मैं यहाँ अभी तक विजिट नहीं किया क्योंकि मेरे कुछ प्लान ही नहीं बन रहा था विजिट करने का और ना ही मुझसे घर से निकला जा रहा था। तो मैंने यहाँ से पिज़्ज़ा और स्टेक ऑर्डर की थी। इनकी स्टेक मुझे बिल्कुल भी इतनी अच्छी नहीं लगी, लेकिन पिज़्ज़ा फिर भी काफ़ी अच्छा था, काफ़ी चीज़ी था और बहुत सॉफ्ट थी उनकी। अगर आपको मेरे लेट नाइट क्रेविंग होती है ना तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो चले तो लाइक कर दें। फॉलो फॉर मोर, बाय।